कोई ने ध्यान नहीं होतो कि जिंदगी रो आखिरी सफर होवेला। घरों अलविदा कहने निकलिया अरे जिंदगी अलविदा होगा। सच में यार जिंदगी री कोई गारंटी नहीं है। कहीं ठा कियो पल और कियो सफर अपरो आखिरी होवे। मैं तो आज कहूं कि जदे भी आपे कोई बस ट्रेन या फ्लाइट री यात्रा करो तो मंजिल माते पहुंचने भगवान ने धन्यवाद कहनो चाहिए सुरक्षित पहुंचने वास्ते। हर सुबह उठने भगवान ने धन्यवाद कहनो चाहिए एक और दिन एक नयो दिन देखने वास्ते। बाकी अहमदाबाद हादसे में जितना भी लोग अपनी जान गवाई है भगवान उन्हारी आत्मा ने शांति देवे और उन्हारे घर वालों ने हिम्मत देवे। ओम शांति।